रूबरू कार्यक्रम में आज हम मौजूद है राजधानी के सुर संगम स्टूडियो में, जहां पर RTMG का एक ही संगीत का कार्यक्रम चल रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे सिंगर जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है, मिस्टर के रावल। के रावल साहब, रूबरू कार्यक्रम आपका नमस्कार। नमस्कार जी, मेरा नाम के रावल शील है जी। रफ़ी साहब का गीत गाया आज मैंने यहाँ पे जी जी। आसमान से आया फरिश्ता, जी जी। बहुत बढ़िया गाना है, आपने सुना होगा। गाना बहुत बढ़िया है, मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में है और आपने जिस अंदाज में गाया वो कुछ अलग ही अंदाज़ था। लोग जिस तरह से उस गीत को सुन रहे थे एकटक होके, और बाद में जो तालियों की गड़गड़ाहट थी वो इस बात का सबूत थी कि आपने सबके दिल को छू। ये सब कहाँ से सीखा आपने? सर, ये जो संगीत है रफ़ी साहब का, जो शम्मी कपूर साहब का अंदाज़ है उसके साथ मैंने गाया, उसी अंदाज में गाया। वैसे ही कोशिश करी। रफ़ी साहब जो है गाने, मस्ती वाले गाने बिल्कुल बहुत ऐसे ही खाते थे, तो उन्हीं से सीखा हमने। रफ़ी साहब का मुकाबला कोई नहीं कर सकता, लेकिन हम लोग ने कोशिश करी उसके अंदाज में गाने का, जो शम्मी कपूर साहब का स्टाइल था वैसे कोशिश करी हमने गाने की। धन्यवाद। अभी हम चाहते हैं इस गीत की कुछ लाइन हमारे दर्शकों को सुनाएं प्लीज़। इसमें गीत था जी, सीखो ज़रा सीखो अंदाज प्यार का हमसे तुम, कर लो अज कर लो इकरार प्यार का हमसे तुम। ये रफ़ी साहब का जो अंदाज़ था गाने का और शम्मी कपूर साहब का स्टाइल था, उसी में कोशिश करी हमने। जी जी, बहुत खूब। आपकी आवाज़, आपका अंदाज एक अलग ही रहता हमेशा। हर महफ़िल की आन बान शान है के रावल साहब। हर बड़ी महफ़िलों में इनको पूछा जाता है, बुलाया जाता है। आजकल बहुत से ऐसे कलाकार हैं जिनको पहचान नहीं मिल पा रही है, वो आगे बढ़ नहीं पा रहे, लेकिन क्योंकि इस तरह के जो कलाकार हैं जिनकी बुलंद आवाज़ है, अंदाज़ है, उनको ज़रूर बॉलीवुड में जाना चाहिए। हमारी पिछले 10 साल की कोशिश में 3 कलाकार बॉलीवुड में किस्मत आजमा रहे हैं, और हमारी शुभकामनाएं हैं के रावल साहब, आप चौथे इंसान हों, ये हमारा भी सौभाग्य होगा। बहुत बहुत धन्यवाद के रावल साहब। धन्यवाद सर, कैमरामैन बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे ये चांस दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। INS का भी धन्यवाद, और आपका शर्मा जी, आपका भी धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमेशा स्वागत है INS न्यूज़ में। कैमरामैन अशोक के साथ VP शर्मा, INS न्यूज़। शुक्रिया। बहुत बढ़िया सर।